Hello guys, how are you? Welcome back to my channel. I hope you all are doing great, safe and sound. Today we are making manchow soup. Let's start the recipe. सबसे पहले हमें एक पैन लेना है। पैन में थोड़ा सा हमें ऑयल डालना है, बहुत कम। और अब हमें थोड़ा सा इसे हीटअप करना है। और हीटअप होने के बाद मैंने इसमें ऐड किया है जिंजर पेस्ट। आप जिंजर गार्लिक पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। हम लोग गार्लिक नहीं खाते हैं तो मैंने ऐड नहीं किया है। और थोड़ा चॉप्ड जिंजर भी यूज़ किया है। और फिर मैंने थोड़ी सी ग्रीन चिलीज़ चॉप्ड करी थी, वो इसमें ऐड करी है। और थोड़ा सा इसे हल्का सा सॉटे करना है। 2 मिनट तक सॉटे करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपनी अनियन, जो हमने बहुत बारीक बारीक चॉप्ड करके रखी हुई थी। अब हम अनियन के साथ इसे सॉटे करेंगे। और अनियन को हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा सोगी करना है। जब हमारी अनियन थोड़ा सा सोगी हो जाएंगी तब हम इसमें ऐड करेंगे अपना चॉप्ड कैबेज, जो हमने पहले से ही चॉप करके रखा हुआ था। मेन थिंग जो हमें याद रखनी है मंचाओ सूप बनाने में, कि जो भी हमें इसमें वेजिटेबल यूज़ करना है वो बहुत ही बारीक बारीक चॉप करना है। अब हमें कैबेज के साथ थोड़ी देर सॉटे करना है। और सॉटे करने के बाद हम अब इसमें अपना स्पाइसेस ऐड करना स्टार्ट करेंगे। और स्पाइसेस में हमें ऐड करना है सबसे पहले थोड़ा सा सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग। देन हम इसमें ऐड करेंगे ब्लैक पेपर। दोनों चीज़ ऐड होने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस। आप हाफ टेबल स्पून यूज़ कर सकते हैं, मैंने डायरेक्टली बॉटल से ऐड कर लिया। अब हम इसे मिक्स करेंगे और अच्छे से मिक्स होने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। मैंने इसमें 2 कप के अराउंड पानी ऐड किया है, और आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। पानी ऐड करने के बाद अब हमें इसे 2 से 3 मिनट बॉईल करना है। और जब ये अच्छे से आपको लगे इसमें ये बॉईल हो चुका है, तब हम इसमें अपना ग्रीन वेजिटेबल्स ऐड करेंगे, जो मैंने पहले से ही चॉप करके रखी थी। इसमें मैंने लिया है ग्रीन अनियन, बीन्स और कोरिएंडर लीव्स। और ये तीनों चीज़ हम बाद में ही ऐड करेंगे, क्योंकि अगर हम इसे पहले ऐड करते थे तो हमारे सूप का कलर इतना अच्छा नहीं आता, ये ग्रीन कलर हल्का सा फेड हो जाता। अब मैंने इसमें ऐड किया है 1 टेबल स्पून विनेगर। और विनेगर ऐड करने के बाद हम इसे थोड़ा सा कुक करेंगे। और थोड़ी देर कुक होने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना मेन एंड लास्ट कॉर्न स्टार्च स्लरी। इसे बनाने के लिए हमें अरारोट लेना है और थोड़ा सा पानी ऐड करके और अच्छे से मिक्स करना है विदाउट लम्स। और हम इसे स्लरी को धीरे धीरे इसमें ऐड करने के बाद इसे मिक्स करना है। और ये अब हमारा सूप बन चुका है। अब हम इसे बाउल में सर्व कर सकते हैं। If you like the video, please like, share and subscribe. Thank you for watching.